इस बयान में बहुत ही ईमान और अफरोज और अच्छी कारगुजारी की हुई है आप सब से इल्तमास है कि इस बयान को ज्यादा से ज़्यादा देखें मौला जमशेद कहने लगे हम इनके बारे में ये कहते हैं हम सब के सब हमारे ये सारी पार्टियां हमारी हैं हम इन सब के हैं हम सब के सब हमारे हम रब के रब हमारे हम रब के हैं रब हमारे हैं हम इन सब के खैर खा ये सब हमारे हैं अपने है, एक ही पार्टी उम्मत बनानी है उम्मत हाँ. उम्मत वो होती है जिनका फिक्रिया एक हो जिनकी दर्द एक हो जिनका गम एक हो वो उम्मत होती है हम सब एक उम्मत हैं, हम एक एक जमात है सारे अल्लाह ने हमारा नाम संकमि मुस्ल, मुस्लिम नाम रखा है हम एक उम्मत हैं, मुस्लिम उम्मत है अब सारे भाइयों से गुजारिश है कोई टुकड़े टुकड़े करने वाली बात नहीं करनी है किसी पार्टी जिनको उनका एक फर्द को बिठाकर उनको समझाना और अमन तरीके से उसको समझाओ कि कामयाबी तो नमाज में है कामयाबी दीन का इलम सीखने में है अल्लाह की याद में है अच्छे मिलकर रहने में है हा? हमें अल्लाह चाहिए और कुछ नहीं चाहिए हा? हमें हुकूमत नहीं चाहिए यह चीजें तो पेश की गई आज हकूमतों तो में भी, भी लड़ाइया हो रही है घर घर टुकड़े हो रहे हैं ये इस्लामी मिजाज है ही नहीं इस्लामी मिजाज है। है। क्या कहूं तो क्या ना कहूं इमाम के बाद हजरत अबू रजिया बिन जर्राह को कहा खिलाफत के लिए हाथ बढ़ाओ तेरे हाथ पे खिलाफत की बात करे तू अमीरुल मोमिनी अबूबैदा ने इनकार कर दिया कहा मैं उस आदमी के आगे खड़ा होकर कैसे नमाज पढ़ाऊंगा जिसको इमाम ने अपने मुसले पे खड़ा किया हो यानी अबू बकर अबू बदा जानते थे कि उमर ने मेरे हाथ पे बैत कर ली तो ये सब की बैत कराएगा बिना मुकाबला मुझे मिल जाएगी इमारत नहीं हम इमारत के भूखे नहीं है हाँ हम इमारत के भूखे नहीं है अबू बकर के पास आ गए हजरत उम्र अपना हाथ बढ़ाओ आपके हाथ पे खिलाफत की बैत करें अब अंत आप ज्यादा मुस्तक है खिलाफत के हज अबू बकर ने भी इनकार कर दिया अब सापा का मिजाज समझना है वो किस मिजाज पे थे हम कहा जा रहे हैं हज अबू बकर ने भी इनकार कर दिया तू खिलाफत का अमीर मुन का ज्यादा मुस्तक है इसलिए कि तू हम सबसे कवि है मैं तो बूढ़ा हो गया तू हिम्मत वाला खिलाफत के लिए हिम्मत चाहिए अब अबू बकर अब जानते हैं कि अगर उमर ने बैठ कर ली तो सारे साहबा बैठ कर लेंगे मुझे बिना मुकाबला मिल जाए लेकिन नहीं अब हज उमर को कहा तू इसका ज्यादा मुस्तक है हजरत उम्र जानते हैं कि अबू बकर कह दिया तू मुस्तक है तो सबको बैध करा देगा मुझे बिना मुकाबला मिल जाएगी नहीं ने कहा मेरी कुवत वो भी आपके लिए इस्तेमाल होगी और अच्छा फजीलत आपको है मेरी कुत भी तेरे लिए इस्तेमाल होगी आप ही मुस्तहक है आप ही बैठ लो तीन दिन तक साहबा कहते थे इनको तू हमारा मीर उमिन है अब वो खड़े हो जाते कहते किसी और को बना लो मैंने नहीं बनना तीन दिन तक इनकार होता रहा साहबा मान के नहीं दिए हम कोई हुकूमतों के भूखे हैं उहदों के भूखे हम अल्लाह के भूखे हमें अल्लाह मिल जाए सब कुछ मिल गया हाँ फिर शैतान धोखा देता है मैं हुक्मरान बन जाऊंगा मैं फिर दीन का काम करूंगा अब क्यों नहीं करता अब क्यों नहीं करता हुक्मरान बन के करेगा और सुनो हर दबोर का इंतकाल होने लगा हजरत उमर को कहा मैंने इमारत के लिए तेरा नाम मंतखब किया है तू अमीर होगा मेरे बाद हजरत उमर कहने लगे मुझे इमारत की कोई जरूरत नहीं है अब वक्र ने कहा उमर को इमारत नहीं चाहिए इमारत को और चाहिए जबरदस्ती बना दिया बन गए का इंतकाल होने लगा छो का नाम मुंतब किया इनमें से अमीर मोमिन बना लेना उम्र का सांस गया। वो तीन इन तीनों ने कहा तुम भी अगर एक बैठ जाओ तो इन दो का फैसला कर दो हजरत उस्मान और हजरत अली क्योंकि इनको हजूर ने बशारत दी हुई थी इसलिए दोनों को हजूर ने बिशारत दी थी तीसरा भी, चौथा भी बैठ गया अब रह गए दो। इस चौथे ने सारे अंसार से मशवरे लिए तीन दिन का वक्त मांगा मोहलत और फिर तीन दिन के बाद फैसला सुनाया मैं महाजरीन को मिला अनसार को मिला दो आदमी भी ऐसे नहीं थे जिन्होंने हज उस्मान का के अलावा दूसरे का फैसला दिया हो उस्मान को मुकरर किया फिर हज अली हुए मुझे अल्लाह चाहिए और कुछ नहीं चाहिए इसलिए उम्मत के पीछे फिरना है जैसे पहले अर्ज कर दिया इमाम अंबिया फिरे हैं मुझे अल्लाह मिल जाए किसी तरह